नमस्कार दोस्तों, बीफी विद कपूर सर में आपका स्वागत है। आज हमारे पास दादाजी आए, ये चोपना से आए हैं। ये वृद्धाश्रम में रहते हैं और ये बताएंगे इनको क्या प्रॉब्लम थी। और आज हम इनको दूसरी बार कायरो देने जा रहे हैं। क्या नाम है दादाजी आपका? मेरा नाम नत्थू। जी, नत्थू। इधर देखिए दादाजी। क्या नाम है दादाजी आपका? नत्थू। कितनी उम्र है आपकी? 72 साल। 72 साल। तो आपको कब से प्रॉब्लम है ये गर्दन में दर्द? ये 3 साल से है। 3 एक साल से है। हाँ। अब देखिए इनको, इनके गर्दन घुमाइए, कितनी घूमती है। 3 एक साल से इनको प्रॉब्लम है और उनकी गर्दन देखिए कितनी घूम रही है अभी। उधर देखिए, उस तरफ देखिए, इससे ज़्यादा गर्दन नहीं घूमती। नहीं। अच्छा, कल हमने आपको पहले दिन कायरो दिया था, जी। कल इलाज किया था आपका, तो उसके बाद कैसा लग रहा है अभी? कुछ ठीक लग रहा है। थोड़ा ठीक लग रहा है? ठीक है, आज हम आपको दूसरे दिन कायरो दे रहे हैं, उसके बाद आप बताना कि कैसा लग रहा है। जी। ठीक है, पर देखो, अरे बाप रे। वो सीधी रखो, सीधी रखो, अरे ये बाप गया। रे। सीधी रखो, सीधी रखो। अरे बाप रे। देखो हाँ, इधर देखो, इधर देखो, देखो पहले से कितनी घूम रही है गर्दन। उधर देखो, इस तरफ देखो, सीधे बैठो, उधर देखो कितनी गई। पहले ऐसे ही जाती थी? पहले नहीं जाती थी। ऊपर देखो, ऊपर कितनी जा रही है। सीधे बैठो, ऊपर देखो, पहले से ज्यादा जा रही है। अब देखो, कहीं दर्द हल्का लग रहा है, आराम लग रहा है। ठीक।